हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, अगर आपके भी वीवो के फ़ोन में जब भी आप किसी के पास कॉल कर रहे हो तो इधर से आपकी आवाज़ ही नहीं जा रही है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे अपने वीवो के फ़ोन से। आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स का। इसी ऐप्स वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सेल ऑल ऐप देखने को मिलेगा। इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, आपके वीवो के फ़ोन में जितने भी ऐप इंस्टॉल मतलब डाउनलोड होंगे वो सारे के सारे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको अपने कॉल डायल पे आपको ढूंढ लेना। तो जैसा कि मेरा यहाँ पे है तो मैं सिंपली इस पर क्लिक कर दूंगा। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको यहाँ पे फोर्स स्टॉप का ऑप्शन आएगा। इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सेकंड नंबर पे एक ऑप्शन मिल जाएगा परमिशंस का। तो सिंपली आपको इसी परमिशंस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। देन उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको चेक कर लेना है। जैसा कि मेरा यहाँ पे अलाउड देखने को मिला है, उसका थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको नॉट अलाउड का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे आपको चेक कर लेना है कौन सा परमिशन आपका नॉट अलाउड में है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये दो परमिशन मेरा नॉट अलाउड में है। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करके देन यहाँ पे आपको अलाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोनों को अलाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ से आपको थोड़ा सा बैक आना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको स्टोरेज एंड कैचेस का ऑप्शन मिलेगा थर्ड नंबर पे। इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको क्लियर कैचेस कर देना है। देन उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको क्लियर स्टोरेज या फिर क्लियर ऑल डाटा मिलेगा। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पे आपको डिलीट कर देना है। इतना कर लीजिएगा। इतना करने से फ्रेंड्स, आपके वीवो के फ़ोन से कोई भी कॉल हिस्ट्री या फिर कोई भी आपका नंबर डिलीट नहीं होगा। इतना करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ से पूरा बैक आना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स, एक काम लास्ट करिएगा। आपको अपने पावर बटन को 2 से 3 सेकंड तक प्रेस करके रखिएगा। देन यहाँ पे आपको री स्टार्ट या फिर रीबूट का ऑप्शन मिल सकता है। तो आपको अपने वीवो के फ़ोन को एक बार री स्टार्ट कर देना है। इतना करने से क्या होगा फ्रेंड्स, आपके वीवो के फ़ोन में सिस्टम में जो भी प्रॉब्लम रहेगी वो 100% फिक्स हो जाएगी, और कॉल से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम रहेगा वो 100% फिक्स हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये रही छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।